हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निखिल। जब आप आंख बंद करते हो तो आपको एक कलर दिखाई देता है, एक डार्क कलर। क्या आपको पता है वो कौन सा कलर है? बहुत लोगों का मानना ये है कि वो कलर ब्लैक होता है और शायद आपको भी यही लगता होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो कलर ब्लैक नहीं होता है, वो कोई दूसरा ही कलर है। तो उस कलर का नाम मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आप ये सुनो। क्या आपको पता है इस दुनिया में एक ऐसा जगह है जिसे सेंटर ऑफ यूनिवर्स के नाम से जाना जाता है, और वो जगह सच में बहुत ही ज्यादा मजेदार और हैरान कर देने वाला है। अब ऐसा क्या स्पेशल है वहाँ जो इंसान को हैरान कर देती है, इसके बारे में मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप ट्विटर तो जरूर यूज करते होंगे। क्या आपको पता है जो ट्विटर का लोगो है उसमें जो बर्ड है, उस बर्ड का नाम क्या है? ये सारे फैक्ट्स जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ये सारे फैक्ट्स जान करके आप सच में हैरान रह जाओगे। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि आगे आपको ऐसे ही फैक्टफुल एंड नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहे। और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर देना, एंड प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर कर देना। सो फैक्ट की एक और रोमांचक दुनिया में ScienFactz के साथ सफर करने के लिए तैयार हो जाइए। फैक्ट नंबर 6। आजकल हर कोई कम्युनिकेशन के लिए मोबाइल फोन का यूज करता है, और ज्यादातर लोग SMS के जरिए अपनी इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है जब दुनिया में फर्स्ट टाइम SMS किया गया था, वो SMS क्या था? वो SMS कोई हाय या हेलो नहीं था, बल्कि वो फर्स्ट SMS मैरी क्रिसमस किया गया था। और इससे ये पता चलता है कि फर्स्ट SMS डेफिनेटली 25 दिसंबर को ही किया गया होगा। फैक्ट नंबर 5। अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हो तो आपने इन्फिनिटी का सिंबल तो जरूर देखा होगा, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। लेकिन क्या आपको पता है इस सिंबल को इन्फिनिटी नहीं कहा जाता है, इस सिंबल का नाम लेमनिस्केट है। और लेमनिस्केट वर्ड लैटिन के एक वर्ड लेमनिस्केटस से डिराइव्ड किया गया है, जिसका मीनिंग डेकोरेटेड विद रिबन होता है। और इसी लैटिन वर्ड वाले सिंबल को इन्फिनिटी जैसे चीजों को डिनोट करने के लिए यूज किया जाता है। फैक्ट नंबर 4। ये फैक्ट एक पैरानॉर्मल फैक्ट है। क्या आपको पता है आप रियल घोस्ट को खुली आंखों से नहीं देख सकते हो, बट आप उसे क्लोज्ड आईज से यानी बंद आंखों से जरूर देख पाओगे। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप बंद आंखों से किसी भूत को देखते हो ना, तो वो एक्चुअली आपका इमेजिनेशन नहीं होता है, बल्कि आप सच में भूत को देख रहे हो। दैट्स रियली हॉरिबल। फैक्ट नंबर 3। आप ट्विटर तो जरूर यूज करते होगे, तो उस ट्विटर के लोगो में जो बर्ड है, उस बर्ड का नाम क्या है? उस बर्ड का नाम लैरी टी बर्ड है, और इस बर्ड का नाम एक बास्केटबॉल लेजेंड के नाम पे रखा गया है, जो कि इस बर्ड के इंस्पिरेशन भी है। फैक्ट नंबर 2। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में एक स्टेट है ओक्लाहोमा। उस ओक्लाहोमा स्टेट के एक सिटी जिसका नाम तुलसा है, वहाँ पे एक एरिया है छोटा सा जो कि सर्कुलर है। उस एरिया को सेंटर ऑफ यूनिवर्स के नाम से जाना जाता है। और उस जगह का खास बात यह है कि जब आप उस सर्कल में जो कि सेंटर ऑफ यूनिवर्स है, जब खड़े होकर के आप कुछ बोलोगे ना, तो वो साउंड आपको ही वापस से सुनाई देगा, इको होकर के, और वो साउंड कई गुना ज्यादा लाउडर होगा। और एक और हैरान कर देने वाली बात यह है कि उस सर्कल के बाहर जो लोग भी होगा ना, वो लोग आपके आवाज को नहीं सुन पाएगा। मतलब जो आप बोलोगे वो आपको तो सुनाई देगा वापस से इको होने के बाद, लेकिन वो आवाज उस सर्कल के बाहर नहीं जाएगा, जिससे कि बाकी लोग सुन सके। दैट्स रियली अद्भुत। फैक्ट नंबर 1। जब आप आंख बंद करते हो तो आपको एक डार्क कलर दिखाई देता है। उस डार्क कलर को मैक्सिमम लोग ब्लैक समझते हैं, और शायद आप भी यही मानते होंगे कि वो डार्क कलर ब्लैक कलर का होता है। लेकिन ये एक जस्ट मिथ है, और रियलिटी ये है कि वो कलर एक्चुअली में आई गैंग्रू कलर है। आई गैंग्रू, जिसे डार्क कलर या फिर ब्रेन ग्रे के नाम से भी जाना जाता है। तो अब आप ये मत समझना कि वो ब्लैक कलर है, एक्चुअली वो आई गैंग्रू कलर होता है। I hope you enjoyed this video. Please like and share this video and subscribe the channel for more factful and knowledgeable videos, and hit the bell icon. See you in the next video. Bye bye.